कोरोना से डरो ना। पद्मश्री डॉक्टर मोहसिन साहब, हमारे यहाँ कोरोना 3 पेशेंट्स आए थे। तो कोरोना के लिए सबसे पहले जो उनकी घबराहट है पब्लिक की, जो डरी हुई है कि अब क्या होगा, तो ऐसे में क्या स्टेप है आपका? एक पढ़े लिखे मुल्क के पढ़े लिखे बाशिंदे की जिम्मेदारी है कि वो एयरपोर्ट पे आके डिक्लेयर करे कि मैं ऐसे मुल्क से आ रहा हूँ और मेरा टेस्ट कीजिए आप लोग। क्या ये फिजा में है, हवा में है, या फिर किसी सरफेस पर है, ज़मीन पर है? अच्छी बात एक ये है इस वायरस के साथ कि ये हवा में नहीं है। तो केरला में वो 3 पेशेंट ठीक हो गए। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्टर साहब ने बात कही है कि हवा में नहीं है, मास्क पहनने की ज़रूरत नहीं है। ये पार्टिकल्स में नहीं है बल्कि ड्रॉपलेट्स में है। एक आम नागरिक को मास्क नहीं पहनना है कि हम अपने हाथ को दिन में कम से कम 20 बार धोएं। ये निमोनिया जो ये प्रोड्यूस करते हैं हजरत कोरोना साहब, ये ड्राई निमोनिया होता है और गर्म पानी पीना ज़्यादा अच्छा है। आइसक्रीम और ठंडा पानी अवॉइड करना बहुत अच्छा है। तो दूरी बना के रखना खांसी वालों से, और जो हवा में फेंक रहे हैं ये ड्रॉपलेट्स, उनसे 2.5 फीट कम से कम और 3 फीट से 4 फीट ज़्यादा से ज़्यादा। और टिश्यू पेपर को प्रॉपरली रख के खांसिए, ऐसे नहीं बल्कि पूरा ढकिए। देखिए डॉक्टर तो साहब, उसी वक्त हमें डस्टबिन में डालना है, ना जेब में रखना है ना सड़क पे फेंकना है। इसमें आ गया वायरस। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अकरम खान। द न्यूज़ गेट में आपका स्वागत है। कोरोना, मुझसे बचाओ कोरोना, ये कह रहा है बार बार कोरोना। तो इसलिए ये प्रोग्राम आपको पैनिक क्रिएट करने के लिए नहीं है, आपकी मेडिकल इन्फॉर्मेशन को अपडेट करने के लिए है, आपकी घबराहट को कम करने के लिए है। इसी पर बातचीत करने के लिए हमारे साथ हैं पद्मश्री डॉक्टर मोहसिन साहब, जो कि इससे पहले प्रेसिडेंट, यानी 3 जो राष्ट्रपति रहे हैं पहले, उनके डॉक्टर रहे हैं और अपने आप में माशाल्लाह एक बड़ा प्रोफाइल है। डॉक्टर साहब, आपने बड़ी बड़ी बीमारियों को मतलब जड़ से भी काटा है और बहुत रिसर्च है आपके ऊपर इसकी। तो कोरोना के लिए सबसे पहले जो उनकी घबराहट है पब्लिक की, जो डरी हुई है कि अब क्या होगा, तो ऐसे में क्या स्टेप है आपका? कल मैं बॉम्बे में एक एग्जीबिशन के इनॉग्रेशन में बोल रहा था। मैंने उनसे यही कहा, कोरोना से डरो ना, कोरोना से डरो ना। बट इसका मतलब ये नहीं है लापरवाही बरतें। देखिए, हमारे यहाँ कोरोना 3 पेशेंट्स आए थे और केरला में आ गए थे। तो केरला में वो 3 पेशेंट ठीक हो गए, तो ये भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन उसके बाद एयरपोर्ट से ये जो इटालियन ग्रुप निकल गया इतने सारे लोगों का, ये गलत हो गया। अब उसमें से एक ऐसे भी निकले जो खूब पार्टी करी, जिन्होंने घूमे, यूपी गए, दिल्ली आए, आगरा गए, बच्चों के स्कूल में अपने बच्चों को भेज दिया, पार्टी हुई, होटल में भी ठहरे, तो कई जगह वो घूम लिए। इसी तरह एक और पेशेंट थे, उनकी वाइफ को भी हो गया, उनके ड्राइवर को भी हो गया, जो ये टोली थी इटली के लोगों की। तो ये जो चीज़ें हुई हैं, ये थोड़ा वो निकल गए एयरपोर्ट से चेकिंग कराए बगैर। तो ये इसमें मैं ये कहता हूँ कि एक पढ़े लिखे मुल्क के पढ़े लिखे बाशिंदे की जिम्मेदारी है कि वो एयरपोर्ट पे आके डिक्लेयर करे कि मैं ऐसे मुल्क से आ रहा हूँ और मेरा टेस्ट कीजिए आप लोग। अच्छा डॉक्टर साहब, इसी में ये सवाल निकलता है कि ये आखिर होता कैसे है? हवा क्या में ये है। फिजा में है, हवा में है, या फिर किसी सरफेस पर है, ज़मीन पर है? फॉर एग्जांपल, और क्लियर कर दें हमने पब्लिक को समझाने के लिए, कि अगर मान लीजिए तो कोई 2 लोग खड़े हुए हैं इस वायरस से अफेक्टेड और 10 फीट की दूरी पर कोई शख्स खड़ा हुआ है, तो क्या ऐसे में उसको ये वायरस एंटर कर जाएगा? क्या हो जाएगा? अच्छी बात एक ये है इस वायरस के साथ कि ये हवा में नहीं है, ये पार्टिकल्स में नहीं है बल्कि ड्रॉपलेट्स में है। ड्रॉपलेट होता है जैसे मैं खांसा तो मेरी जो मुंह की सांस नहीं बल्कि मुंह के सिक्रीशंस निकले, जो दिखाई नहीं देते हैं, जो छोटे होते हैं, जो मैंने वो छोड़ा हवा में, तो 1.5 से 2 फीट तक उसका ख़तरा रहता है। तो अगर ड्रॉपलेट इन्फेक्शन हमने डील कर लिया ठीक से, तो फिर ये ख़तरा ख़त्म हो जाता है। अब ये होता है कि ड्रॉपलेट जो मेरे निकले वो शीशे की मेज़ रखी है, इस पे भी जमेंगे, ये डेकोरेशन पीस रखा है, इसके सरफेस पे जम जाएंगे। अब उस सरफेस को जब आप आके छुएंगे या कोई और छुएगा तो वो उसके हाथ में चले जाएंगे और वो फिर हाथ से उसके चेहरे को छुएगा, चेहरे को, नाक को, आँख को, उसमें चले जाएंगे। तो हम औसतन 20 से 30 बार अपना चेहरा गैर शऊरी तौर पे, इनवॉलंटरी तौर पे, इनविजिबल तौर पे छूते हैं, जो कि हमें पता नहीं होता।
तो इसके लिए जो इसका यहीं पे रोकथाम भी निकलती है इससे, वो ये है कि हम अपने हाथ को दिन में कम से कम 20 बार धोएं। जो लोग 5 टाइम इबादत करते हैं वो तो उनका बहुत अच्छा 5 टाइम का तो रूटीन हो ही जाता है। तो इसको हाथ को धोना जो है वो ज़्यादा ज़रूरी है। बाहर से आके फ़ौरन धोएं। हाँ, और कपड़े भी उतार दें, वो उनको उतार दें जो बाहर से कपड़े हम पहन के आएँ। और मैं तो कहता हूँ सब चीज़ अंदर ना लाएं घर में। इसी में सर एक और कंफ्यूजन है, जो लोग मास्क लगाए हुए हैं, अब अगर वो उस जगह पर जा भी रहे हैं तो वो सारे तो सब उसके मास्क के ऊपर सरफेस पर आ गए, तो क्या ऐसे में वन टाइम यूज होता है वो मास्क, या उसको बार बार इस्तेमाल किया जा सकता है? मास्क के बारे में मेरा ओपिनियन बिल्कुल क्लियर है। हम लोग जो मरीजों का इलाज कर रहे हैं उनको मास्क पहनना है, जो हमारे पैरामेडिकल स्टाफ पहन रहे हैं उनको मास्क पहनना है। जो पेशेंट डायग्नोस हो गया है कि उसको निमोनिया या इन्फ्लुएंज़ा या कोई और इससे मिलती जुलती बीमारी है, या ये मान लीजिए ये वाली बीमारी भी है, तो उसको मास्क पहनना है। एक आम नागरिक को मास्क नहीं पहनना है। अब मैं एयरपोर्ट पे कल था, 90% लोग मास्क पहने हुए थे, गलत है। बसों में था, एयरक्राफ्ट पे जा रही थी, उसमें तमाम लोग मास्क। तो डॉक्टर साहब ऐसा क्यों? क्योंकि लोग तो ज़्यादातर मास्क पहनकर घूम रहे, कहते हैं कि ये सेफ्टी करेगा हमारी। सेफ्टी अगर वायरस होगा हमें तभी तो करेगा। अभी तो हमने कहा है कि हवा में नहीं है, सरफेस पे है। देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट डॉक्टर साहब ने बात कही है कि हवा में नहीं है, मास्क पहनने की जरूरत नहीं है सबको, एहतियात जी, सब लोगों नहीं को, लेकिन पैरामेडिकल और मेडिकल स्टाफ को उसकी जरूरत बहुत ज़रूरी है। अच्छा, एक और भ्रम फैला हुआ है डॉक्टर साहब, क्योंकि होली आ रही है और होली का वक्त है, नॉनवेज या अमूमन खाया जाता है इस वक्त में, तो लोग कह रहे हैं कि जो अंडा खाने से या चिकन खाने से भी फैलेगा और कम्युनिकेट होगा। क्या ये अपने आप में मिथ है, भ्रम है, या सच्चाई है? नहीं, नॉनवेज खाने से, अंडा खाने से कैसे फैल जाएगा वायरस? इन चीज़ों में है ही नहीं। और ये ज़रूर है कि हाइजीन का तकाजा ये है कि हम मतलब जो हाफ़ कुक्ड खाना है, जैसे टिक्का है वो हाफ़ कुक्ड खाना है, और इस कबाब भी कभी कभी ऐसा होता है कि कम सीखते हैं, तो वो 2 आइटम ये ना खाएं, बाकी गोश्त को पका के खाएं। चिकन है, मटन है, फ़िश है, ऐसा कुछ नहीं है। ये गैर ज़रूरी प्रोपेगेंडा हो गया और लोगों का बहुत नुकसान हो गया। पोल्ट्री इंडस्ट्री को हज़ारों करोड़ का नुकसान हो जाएगा इससे, तो ये तो बहुत अच्छी बात नहीं है। तो गोश्त खाना इसमें मना नहीं है, साइंटिफिक तरीके के हिसाब से गोश्त को कच्चा खाना मना है। अच्छा, गर्म पानी और ठंडे पानी को लेकर क्या कहेंगे? क्योंकि अमूमन लोगों का ये बोलना है कि पानी अगर गर्म लेते हैं, जो एक्सपर्ट्स हैं इसमें बोलते हैं कि बार बार गर्म पानी लीजिए तो जितने भी सब अंदर के जो चीज़ें, जो जरासीम हैं, उसके जर्म्स हैं, वो साफ़ होंगे। क्या गर्म पानी का भी यूज़ रहना चाहिए बार बार? ये अमेरिका और चाइना के जो 2 बड़े साइंटिस्ट हैं, और ब्रिटिश मेडिकल जर्नल है लैंसेट, उसमें ये बात साबित हो चुकी है कि ये निमोनिया जो ये प्रोड्यूस करते हैं हज़रत कोरोना साहब, ये ड्राई निमोनिया होता है, और ये गले में सबसे पहले जाके जमता है। गले में जब ये जमता है तो गला खुश्क की फीलिंग आती है, गले में खराश की फीलिंग आती है। उसके बाद ये नाक के सिक्रीशंस के साथ नीचे लंग्स में चले जाते हैं। तो गले को सिकाई पहुंचाना, गले को सेकना, गले को गर्म पानी से रिंस करना, जिसको हम गार्गल्स कहते हैं, गरारा करना कहते हैं, वो ज़रूरी है। और गर्म पानी पीना ज़्यादा अच्छा है। आइसक्रीम और ठंडा पानी अवॉइड करना बहुत अच्छा है। तो अब जो पहला स्टेप है, पब्लिक को अब क्या करना चाहिए? अब ऐसे में जिस तरीके से मल्टीप्लाई ये हो रहा है और पैनिक क्रिएट हो रहा है माहौल में, सबसे पहले उसको कम कैसे करना चाहिए? फर्स्ट स्टेप हमारा क्या रहेगा, जो बेसिक, जो सभी के लिए करना है और हर उम्र के लिए करना है, बच्चा, बूढ़ा, जवान? सबसे पहला स्टेप ये है कि घबराएं नहीं, पैनिक न क्रिएट करें, और अपने ऊपर भी खुद एतमादी करें कि हम इतने कमज़ोर नहीं हैं कि हमको एक छोटा सा वायरस डस लेगा आके। लेकिन एहतियात जो है बहुत बड़ी चीज़ है। एहतियात में यही है, 2 बड़ी एहतियातें हैं। एक तो दूरी बना के रखना खांसी वालों से, और जो हवा में फेंक रहे हैं ये ड्रॉपलेट्स, उनसे 2.5 फीट कम से कम, और 3 फीट से 4 फीट ज़्यादा से ज़्यादा। और एक हाथ को धोना। ये जो केरला ने और सिंगापुर ने ख़ास तौर से इस पे जो कंट्रोल किया है वो हैंड सैनिटेशन से किया है इसको। और बिल्डिंग्स में भी उन्होंने, वो बहुत खैर साफ़ सुथरा मुल्क है, बिल्डिंग्स में भी जो बाहर के लोग आ रहे हैं उनकी थोरो स्टेलाइजेशन, यानी कि हाथ साफ करके आएँ, चप्पल उतार के आएँ, और जिसको खांसी आ रही हो वो ऐसे करके खांसे, साइड में, किसी के सामने ना खांसे मुंह के। इसको कहते हैं कफ एटिकेट।
कफ हाइजीन। मतलब बदतमीजी से भी बचना है। बदतमीजी तो है ही नहीं, खांसेंगे तो टिश्यू पेपर लेके खांसिए आप, और टिश्यू पेपर को प्रॉपरली रख के खांसिए, ऐसे नहीं बल्कि पूरा ढकिए। देखिए डॉक्टर साहब ने बाकायदा तरीके से पूरा इसको डेमो दे दिया है इसका। मुड़ा हुआ नहीं रखिए तो आधा ही कवर होगा, नाक से आ जाएगा। तो इसको जब हम खांस लें इसमें, या छींक लें, या नाक साफ कर लें, तो इसको उसी वक्त हमें डस्टबिन में डालना है, ना जेब में रखना है, ना सड़क पे फेंकना है। इसमें आ गया वायरस, तो इस वायरस को हमें प्रॉपरली डिस्पोज करना है। आइडियली तो बर्न करना चाहिए, बट ये फिजिबल नहीं है, तो डस्टबिन। सिर्फ एक ही बार इस्तेमाल होगा। हाँ, एक ही टाइम इस्तेमाल होगा ये। अब उसके बाद डॉक्टर साहब अभी खबर चली थी और बड़े प्रतिष्ठित न्यूज़पेपर ने ये भी बात कही थी कि इसकी जो वैक्सीन है वो डिस्कवर कर ली गई है। मतलब उसमें एक्सपेरिमेंट चल रहे थे, तो चाइना के ही कोई आर्मी ऑफिसर्स हैं जिन्होंने ये काम किया था, जिन्होंने इबोला जैसी के लिए भी निकाली थी। क्या ये बात कितनी सच है? क्या ये पॉसिबल है अभी इस वक्त में? आपको ये सुनकर ताज्जुब होगा, कोरोना वायरस 7 तरह के होते हैं और उसमें डॉग्स का वैक्सीन अवेलेबल है। मैंने उसका डिब्बा भी देखा है, और मेरे घर में मेरी इन लॉज के यहाँ डॉग को कोरोना का वैक्सीन लगता है। बट ये वाले वैक्सीन इसका नहीं है कोरोना का। तो ये जो कोरोना मॉडिफाइड है, शातिर वाला है, इसका वैक्सीन बनाने में मुझे लगता है कम से कम 6 से 8 महीने लगेंगे। उससे पहले वैक्सीन नहीं आएगा। तो वैक्सीन तो बन जाता है वायरस का, बट ये म्यूटेटेड वायरस है, इसलिए इसमें देर लगेगी। अच्छा, आप RML आपका राम मनोहर लोहिया हॉस्पिटल जहाँ पर आप रहे हैं, सफदरजंग और एम्स, ये हॉस्पिटल में जो तादाद है वो लगातार इसमें बढ़ती जा रही है। इस वक्त में इन्होंने एक सेंटर्स भी बनाए हैं, तो लोग अगर सिर्फ एक ही जगह पर इसका टेस्ट हो रहा है एम्स में, तो इसकी रिपोर्ट कितने दिन में आ जाती है? इसको लेकर क्या लोगों की जो भ्रम है, काफ़ी कन्फ्यूजन है, क्योंकि लोग पैनिक क्रिएट हो रहे हैं और भाग रहे हैं पैथ की तरफ, एलोपैथ की वो कि बस सैंपल देने जल्दी से और क्लियर हो जाए कि हम लोग कोरोना से इफेक्टेड तो नहीं है कहीं। हाँ, इसमें इन्फ्लुएंजा और H1N1 को ना भूलें। एक तो मैं ये कह रहा हूँ शुरू से, एक और भी वायरस चल रहा था पिछले हफ्ते, मैंने 2 डायग्नोस किए केसेज, H3N2 जो स्वाइन फ्लू टाइप का है। अब इसके टेस्ट में आइडियली तो मैक्सिमम 3 घंटे में रिपोर्ट आ जानी चाहिए, लेकिन क्योंकि तादाद इतनी ज़्यादा है तो नेक्स्ट डे भी आ सकती है। शुरू में टाइम 4 दिन 3 दिन लग रहा था जब पुणे जा रही थी रिपोर्ट। अब यहाँ हो रहा है टेस्ट, 15 लैब्स को करीब आइडेंटिफाई किया है हमारे स्वास्थ्य मंत्री हर्षवर्धन साहब ने, और PM इस पे नज़र बनाए हुए हैं, तो किसी की हिम्मत नहीं है इसमें देर करने की। तो इस पे जल्दी रिजल्ट्स आएगा, नेक्स्ट डे मैक्सिमम, और आइडियली सेम डे। तो इसमें भीड़ ना करें। अच्छा, होता है ये, हर आदमी ज़रा सी खांसी आ गई वो गवर्नमेंट हॉस्पिटल में दौड़े। अच्छा, अखबार में लिस्ट आई हुई है कि 23 या 27 हॉस्पिटल आइडेंटिफाई किए गए हैं और वहाँ टेस्ट लेने की फैसिलिटी है। दूसरा, इसमें ये नहीं है कि आपका टेस्ट नेगेटिव आ गया एक बार तो आप बचे हुए हैं, फिर भी दोबारा कराना पड़ेगा अगर आपको सिम्टम होंगे। और टेस्ट इसका ब्लड से नहीं हो रहा है, अभी जो मेन टेस्ट हो रहा है वो सिक्रीशंस से हो रहा है, जिसमें अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट, जिसमें नाक, गला, खासतौर से गला, या किसी को अगर बलगम आ रहा हो तो उसका। यानी हर खांसी, हर जुकाम, हर बुखार कोरोना नहीं है। कोरोना नहीं है, बिल्कुल नहीं है, हो ही नहीं सकता। और ये हमारी बदकिस्मती होगी कि अगर कोरोना अभी फैला नहीं, तो हमने तो इंतज़ाम, हमारी हुकूमत के लोग सब एक टांग पे खड़े होकर काम कर रहे हैं, और मुझे नहीं उम्मीद है कि इतनी बड़ी तादाद में फैलेगा। हालांकि ऑस्ट्रेलिया की एक रिसर्च आज शाये हुई है, उसमें बहुत बड़ी तादाद दी गई है कि इतने लोग कोरोना से मर जाएंगे। हम प्रेडिक्ट नहीं कर सकते, हम कुछ भी नहीं प्रेडिक्ट कर सकते। ये वायरस का बिहेवियर है और हमारी खुशकिस्मती या बदकिस्मती होगी। डॉक्टर साहब, बात करने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मेरे ख्याल से डॉक्टर साहब ने काफ़ी हद तक आप सब लोगों को अपडेट कर दिया होगा। बार बार डॉक्टर साहब का साफ तौर पर कहना है कि एहतियात ही इलाज है, इसलिए हर बुखार, हर खांसी और रनिंग नोज़ जो है वो कोरोना नहीं है, इसके और भी कारण हो सकते हैं। H1N1 भी हो सकता है, इसके अलावा और दूसरे कई बुखार। जी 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 इस तरह के काफ़ी डॉक्टर साहब ने बताया कि ये सब चीज़ें हो सकती हैं, तो इसलिए पैनिक क्रिएट बिल्कुल मत कीजिएगा। मेरे ख्याल से काफ़ी हद तक आप लोग मेडिकली अपडेट हो चुके होंगे, सूचना जानकारी आपके पास पहुंच गई होगी, तो इसलिए एहतियात बरतिए, सिर्फ यही एक इलाज है। वैक्सीन जब आएगी तब आएगी, एहतियात अगर हम कर लेते हैं तो हिंदुस्तान से हम कोरोना को बहुत बेहतर और अच्छे तरीके से भगा सकते हैं। अब मुझे और मेरे कैमरा पर्सन को इजाज़त दीजिए, अगली बार किसी और मुद्दे के साथ फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।